सेटल डाउन, बैठो। भाई जी अखबार दो जी। थोड़े ते एक चुटकला आया, सुनावा। एक सरदार डॉक्टर को जाता है। डॉक्टर उन्होंने दसदा कि तेरे दिमाग च ट्यूमर है। खुशी नाल पागल हो जाता, कहता लोग एवं ही कहते रहते हैं मेरे दिमाग है नहीं, दिमाग है नहीं। कहता मैं अज पता लगे मेरे दिमाग भी है। छोटा नाम की है भाई जी? निशान सिंह। मेरा नाम गुरमुख। निशान सिंह, तुसीं इह सिर ते कपड़ा क्यों बन्नदे हो? की फायदा इन्हूं बन्नण दा? तुहाडा सिर नहीं घुटदा? तुसीं आम लाइफ इंजॉय करो, ये सब की है? इत्थे गेट ते रोक दो। कितने पैसे हो गए? 10 रुपए। हाँ लो, लाइफ इंजॉय करा करो। ओ गुरमुख, तैनू पता कौन होंदे ने सरदार? हिंदुस्तान की इज्जत नूं खुदाली दी फौज तो बचाउण वाले योद्धे ने सरदार। देश की फौज का 80% हिस्सा जो सरहदां ते देश की राखी करता है वो होंदे ने सरदार। देश की आजादी लई जो फांसियां ते चढ़े अपने सिर लहाते वो होंदे ने सरदार। नाले जिसनूं तूं सिर ते लपेटण वाला कपड़ा कहना है वो साडे गुरु दी बख्शिश है, साडा मान है, साडी दस्तार। ते रही गल लाइफ इंजॉय करन दी, मेहनत दी रोटी खाण च जो इंजॉय है ना वो दुनिया दी किसी चीज च नहीं। आ चक रुपया, जे तैनू कदे कोई सरदार भीख मंगदा मिलिया ना तां इह सिक्का उस सरदार नूं दे दवीं। ते पिछले 10 सालों तो अज भी यह सिक्का मैं अपनी जेब विच लैके घूम रहा, पर मैनू कोई सरदार भीख मंगदा नज़र नहीं आया। जिवें जिवें यह सिक्का पुराना हुंदा गया मेरे दिल विच सरदारां लई सन्मान वधदा गया। पर हुण मैनू इस सिक्के की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि मैनू पता लग चुकिया कौन होंदे ने सरदार।